अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज की रेसिपी बहुत बहुत मज़े की है। विंटर में स्पेशली ये बहुत इफ़ेक्टिव है। जिन लोगों के गले ख़राब होते हैं या उनको इन्फेक्शन हुआ है, फ्लू वगैरह के लिए ये बहुत बेस्ट है। इसमें जाएंगे 4 इंग्रेडिएंट्स जाएंगे इसके अंदर ये लेमन जूस है, इसके साथ गूदे के साथ है 1/2 टी स्पून। लोग ये समझते हैं कि इसके साथ हमारा गला ख़राब हो, लेकिन इसके साथ ज़्यादा अच्छा होगा। अभी भी मेरा गला ख़राब है, मैंने क्या खुद के लिए मैं बनाया, तो आप लोगों के लिए बताती हूँ। इसमें जाएगा शहद। आप इसको स्किप करके इसके अंदर चीनी भी ऐड कर सकते हैं। ये है हमारे पास ग्रीन टी, ये है मेरे पास दालचीनी, सिनेमन स्टिक्स। ये बहुत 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 इफ़ेक्टिव है, इनका टेस्ट ही बहुत मज़े का है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पैन में डालेंगे हम 2 कप पानी। जब उसको बॉयल आएगा तब इसमें चीज़ें ऐड करना शुरू करेंगे, ठीक है। छोटी सी रेसिपी है, बहुत मज़े की है। अगर चैनल पे नहीं हो, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, लाइक कर दे, शेयर कर दे, कमेंट भी करके बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगेगी, ठीक है। चलते हैं वीडियो की तरफ, रेसिपी की तरफ। 2 कप पानी, ये 2 कप जाएगा पानी। फिर इसमें जाएगा लेमन जूस, और टेबल स्पून। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप इसमें और ऐड कर सकते हैं। अब इसको अच्छे से बॉईल आ गया, इसमें और डालेंगे हम ग्रीन टी और थोड़ी देर इसको बंद करेंगे। देखिए इसका कलर चेंज होना शुरू हो गया एकदम से। हमने छान लिया, अब हम डालेंगे इस कप के अंदर। बहुत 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 फ्लू वगैरह के लिए बहुत बेस्ट रेसिपी है, मैं खुद ही पीने लगी हूँ। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। नेक्स्ट वीडियो तब तक के लिए आप ढेर सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।